माय नेम इज़ प्रियंची और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल natkhati प्रियंची। सो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं आज? सो फ्रेंड्स, हैप्पी होली टू ऑल। सो फ्रेंड्स, मैं आज नंबर 2 पोयम लेकर आई, सेकेंड पोयम है। सो इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब और बेल बटन को क्लिक करना मत भूलिएगा। चलो मैं आपको उसका नाम बता देती हूँ। उसका नाम है वंस आई सॉ ए लिटिल बर्ड। चलो मैं आप लोगों को सुनाती हूँ वंस आई सॉ ए लिटिल बर्ड। चलिए देखते हैं। Once I saw a little bird come hop, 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 and I tried, little bird, we will stop, stop, stop. I was going to the window, say how do you do, but his tail flew away for you. So इसी में हमारा वीडियो ख़त्म होता है। पसंद आया तो बहुत ही ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। पहले बोल दिया लेकिन बाद में वीडियो बोलना होगा। और हैप्पी होली फिर से एक बार। बाय बाय।